And as we were just discussing before the formal beginning of the session, that Christine Art Club is basically an institution that carries the objective of preservation of art and literature and all those aspects of music which are dying away right now. So we, apart from that, there's an event management that we are carrying forward, and along with it, the production house is also working with it. So that's a little introduction of just an outline of it. I would like to say that we are carrying ahead Masnavi Maulana Rumi as a specific session on literature that is being carried out fortnightly. And it has been always a great honor for us to invite scholars of international repute to our institution. And we have always been very fortunate to have Professor Hamdani with us. That he started with this Masnavi Maulana Rumi, but unfortunately today there was some emergency. But we have an other international scholar with us, Maulana. Sir Francis present with us. We are so grateful to him that he has consented to be with us today, and we want that he should be a regular part of the Pristine Art Club's further talks and discussions and sessions, because we are not restricted to one specific genre of art or literature. We have in our mind to carry ahead all the different kinds of literature, different kinds of poetry, the different kinds of music, and with a specific reference to the classical music of Sainiya Gharana. That is what we are projecting here. And I think after that introduction, I will invite our professor, Professor Sir Praz. Sanaullah Sheikh Saab. I would like Shabi to give introduction of the Professor Saab in detail, and with that we will begin with our today's session, inshallah. This program, today's session, has been divided into three parts. In the first part we will have the lecture. In the second part we will have the voiceover recitation of the poetry of Maulana Rumi, and after that in the last part we will be having a musical presentation of Maulana's Kalam by Shabi Saab. So with that, I will take the lead, and I will invite Shabi Saab to give the proper introduction of our scholar today. Thank you. आप सबका मैं बहुत मशहूर हूँ कि आप तशरीफ लाए, और मैं मौलाना साहब का भी बड़ा मशहूर हूँ कि बड़े लास्ट मोमेंट पे ये तशरीफ लाए. थोड़ी सी तबीयत मैं थोड़ा सा नाजुक भी थी, लेकिन फिर भी इन्होंने कहा कि नहीं मैं ज़रूर आऊँगा. तो सबसे पहले सर, मैं आपको बहुत मशहूर हूँ, आप तशरीफ लाए. और प्रिस्टीन आर्ट क्लब की खास बात है कि मैंने तो बड़ा ब्रीफ इंट्रोडक्शन इसका दिया है. प्रिस्टीन आर्ट क्लब एक इदारा भी है, और जो कि मेरे फोर फादर्स जो थे वो 15th सेंचुरी से अब तक वो सूफीज थे, स्कॉलर्स थे म्यूज़िक के. अभी तक प्रिस्टीन आर्ट क्लब में आज की जो मॉडर्न जो एक जो लवाजमात है वो भी हैं, लेकिन वो तसव्वुफ वाला जो रंग वो भी है. तो मैं सर के बारे में बताऊंगा कि मौलाना सनाउल्लाह शाहिद साहब जो हैं इकबालियात के स्कॉलर हैं, और की बड़ी अच्छी ग्रिप है इकबालियात के ऊपर, और माजी में भी इनके लेक्चर्स का हम लोग हिस्सा रहे हैं, हमारे इंस्टीट्यूट भी हिस्सा रहा है. और दूसरा ये कि आप इंटरनेशनल इस्लामिक यूनिवर्सिटी ऑफ मदीना से, आपकी सारी तालीम वहाँ से है, वहाँ से पढ़े हुए हैं आप, और अरबी ज़ुबान आपकी स्पेशलिटी है. मौलाना से बड़ा इन्हें भी इश्क की हद तक प्यार है, और मौलाना की मसनवी के हवाले से भी सेशंस रहे हैं. तो मैं आप सबकी भरपूर तालियों में मैं चाहूँगा कि मौलाना साहब जो हैं इसका स्टार्ट करें, तो ताकि हम मसनवी की जो एक रूहानियत है उससे उसका मज़ा ले सकें. तो मैं चाहूँगा मेरी आवाज़ बहुत ज़्यादा थोड़ी है, थोड़ी सी तो मेरा रास्ता बोलता हूँ. हम क्लोज नहीं अच्छा मैं बोल गया अगर तक पहुँचा या ना, मैं सुनता शायद लाइक वगैरह का इंतजाम हो गया. सर अस्सलाम वालेकुम. अल्हम्दुलिल्लाह वकफा वस्सलातु वस्सलामु अला मल्ला नबिय्या.
मुझे चूंकि इसमें इख्तियार दिया गया है मसनू शरीफ से किसी भी शेर की कोई सी भी कर दी और इसमें कोई ख़ास मौजू भी मुझे नहीं दिया गया है। एक्चुअली मैं मुतरद्दिद था, दो तीन चार तकरीबन मैंने आज सामने शेर थे। अभी भाग कर जहाँ कर नल ठहरी है उसकी कोशिश करते हैं उस शेर की आजाद करें, पढ़ें, समझें, क्योंकि असल जो मकसद है हमारा इस तरह के जितने भी प्रोग्राम होते हैं उनके सामने एक ही मकसद होता है और वो है हमारी तालीम और तरबियत, और ये कि हम किसी तरह हम अपने बुजुर्गों के कलाम की तह तक पहुंच सकें और ये समझ सकें कि वो हमें किस राह पर डालना चाहते हैं। और आज जो शेर मेरे सामने अपने बसात के मुताबिक वजाहत करूँगा वो रूहानियत के एक पहलू के साथ ताल्लुक रखते हैं, जिसे हम पीरी मुरीदी कहते हैं या मुर्शद गिरफ्तन कहा जाता है। जैसे आप में से मेरा ख्याल है कि हो सकता है आप सारे किसी न किसी बुजुर्ग के साथ मुंसलिक हों। अगर कहीं से आप बैठ हैं या किसी भी बड़ी हस्ती के साथ आपका रूहानी ताल्लुक है, फिर भी बतौर याद है हमें हमारे लिए ये शेर काफ़ी हद तक मुफीद रहेंगे। और अगर ऐसा नहीं है, कोई ऐसा शख्स सामने मौजूद है, कोई ऐसा दोस्त है जिसका रूहानी ताल्लुक नहीं है किसी ऐसी बड़ी हस्ती के साथ जिसे हम बैत के लफ्ज से तारीर करते हैं, तो फिर उसके लिए भी ये है कि कम अज़ कम इस मौजू की अहमियत वाजह हो जाए और हो सकता है उसके दिल में एक अंगेख पैदा हो जाए। तो मैं चूँकि अरबी का तालिब इल्म हूँ, इंग्लिश मेरी बहुत बल्कि ना होने के बराबर है मेरे पास, इसलिए ज़्यादा अल्फाज जो हैं वो मेरे इसी तरह हमने कहते हैं कि अरबी के या फारसी के, इसलिए मुझे उम्मीद है कि मैं जो कुछ कहने वाला हूँ हम समझ आए इंशाल्लाह। मेरे पास ये पहला दफ्तर है मसनू शरीफ का पहला दफ्तर है, तो उसमें मौजू शुरू इस तरह हुआ है कि वो मौलाना साहब पीरी मुरीदी के कुछ आप बताते हैं। हमारे लिए इस तरह की किताबों की वजाहत करना इसलिए भी आसान हो जाता है कि चूँकि इस तरह की किताबों का असल सोर्स जो है वो कुरान करीम है और अहादीस शरीफ़ है, इसलिए किसी भी शेर की तह तक पहुँचना, उसकी वजाहत करना, उसके मज़मून तक पहुँच जाना हमारे लिए आसान हो जाता है और हर उस शख्स के लिए आसान हो जाता है जो कुरान करीम के साथ वाबस्ता है या उसके पास इतना इल्म है, ताल्लुक है कुरान करीम के बारे में उसका, जब उसके साथ कोई वजाहत की जाए किसी आयत की उसके पास उसके सामने उसकी समझ में आ जाए। मुर्शिद रूमी फरमाते हैं, चौं गिरफ्ती पीर तस्लीम शो,
हम जो मूसा जेरे हुक्मे खिजर राव जो गिरफ्ती पीर ही तस्लीम शो हम जो मूसा जेरे हुक्मे खिजर राव जो गिरफ्ती पीर जो यजीदी पीर नाजुक दिल मबाश सुस्तो रे जिंदा जो आपको गिल मबाश नरम गोयत सख्त गोयत खुशबगीर ताकुन अकबर जुमला मीरा नत अंगीज ये तीन शेर हैं मेरे मैंने पढ़े पहले दफ्तर से तपना सदा से ये है कि जब आप मुर्शिद पकड़ लेते हैं किसी शख्स हम अपनी जबान में से पीर पकड़ नहीं करते हैं आप जब किसी अल्लाह के बंदे के साथ वाबस्ता हो जाते हैं रूहानी तौर पर उसे अपना पीर मान लेते हैं उसे अपना मुर्शिद मान लेते हैं तो फिर तस्लीम शब्द सरापा तस्लीम हो जाए इस तरह तस्लीम बन सरापा तस्लीम बन जाओ कि आपके सामने वो सारा नक्शा आ जाए जो मूसा अलैहिस्सलाम और खिजर अलैहिस्सलाम के किस्से में बयान किया गया है हम जो मूसा तेरे हुक्म खिजर रहो मूसा की तरह खिजर अलैहिस्सलाम के हुक्म के तहत चलो तो जिस तरह मूसा अलैहिस्सलाम चले थे जनाब खिजर अलैहिस्सलाम के हुक्म के तहत आपने अगर मुर्शिद पकड़ लिया है तो फिर आपके लिए भी ये जरूरी है कि आप भी अपने मुर्शिद के अहकाम के तहत इसी तरह चले ये है खुलासा इस शेर का तो इसमें शेर में तंबीह पाई जाती है इसलिए हमारे लिए इसकी वजाहत करना कुछ आसान हो गया इसमें इशारा किया गया है उस किस्से की तरफ जो कुरान करीम ने बयान किया है जनाब मूसा अलैहिस्सलाम और हजरत खिजर अलैहिस्सलाम कि हमराही का उनके एक सफर का उनके इस रूहानी सफर के बारे में जो कुछ कुरान करीम ने हमें बताया है तलमीह यही है कि जिस तरह उन्होंने किया था आप भी उसी तरह करें तो उन्होंने क्या किया था हमने बस हमें यही समझना है थोड़ा सा कि मूसा अलैहिस्सलाम ने जनाब खिजर अलैहिस्सलाम की मातहती में वो तो थोड़ा बहुत सब्र काटा था वो कैसे काटा था आगाज कैसे होता है ये एक लंबी कहानी है कि मूसा अलैहिस्सलाम की और जनाब खिजर अलैहिस्सलाम की मुलाकात कैसे ही हम शुरू करेंगे उस नुक्ते से जहां उनकी मुलाकात हुई तो जब मुलाकात हुई आपका मैं ठीक नहीं सर खुश हो रहे हैं लाभ कोई बात नहीं की मुलाकात जब उनकी हो गई चूंकि मामूर थे मूसा अलैहिस्सलाम मूसा अलैहिस्सलाम को जो हुक्म हुआ था कि आप जाएं हमारे इस बंदे के पास
इसलिए पहली बात तो ये है कि जाना ज़रूरी है। ऐसा बंदा अल्लाह का बरगजीदा जो बैठा हुआ हो कहीं दुगनी रमा के, जिसे हम रूहानी तौर पर अपना मुर्शिद बना सकें, अपना रहनुमा बना सकें, पता इसे हमें ये सबक मिलता है कि घर से निकलना होगा, घर से निकलना पड़ना है, पड़ेगा ऐसे शख्स की तलाश में, क्योंकि वो मामूर थे, पैगंबर थे, इसलिए वो निकले हैं घर से। तो जब मुलाकात हो गई तो पूछने लगे हल अत्तबे का आला अन अल्लिमनी मिम्मा उल्लिमता रुश्दा। ये एक ये आगाज है इस मुकद्दस से रिश्ते रिश्ते का जो उनके दरमियान बनने वाला है। दोनों के दरमियान मूसा अलैहिस्सलाम ने उनसे पूछा, वसत अदब पूछा कि क्या मैं आपकी पैरवी कर सकता हूं, ठीक है, आपके पीछे पीछे चल सकता हूं, इत्तबा कर सकता हूं आपकी, इस गरज से मनी मिम्मा उल्लिमता रुश्दा, कि जो रुश्द अल्लाह ताला ने आपको सिखाया है, जिस रुश्द की तालीम आपको दी गई है, वो रुश्द उस रुश्द की तालीम आप मुझे देंगे तो इस गरज को पूरा करने के लिए मैं आपके पीछे पीछे आ सकता हूं, आपकी पैरवी कर सकता हूं। मूसा अलैहिस्सलाम तो उलुल अज़्म पैगंबर हैं, साहब अज़्म पैगंबर कहा जाता हूं, तो किस चीज की कमी थी उनके पास जिसकी तलाश में वो निकले थे, या जिसे हासिल जिस चीज को हासिल करने के लिए उन्हें कहा गया था कि आप जाएं। हम गुस्ताखी तो नहीं कर सकते, लेकिन उनके अल्फाज से महसूस होता है कि कोई चीज थी, किसी चीज की कमी थी, इसे पूरा करने के लिए आप घर से निकले हैं, और वो है रुश्द। इल्म और चीज है और रुश्द और चीज है। नबी मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में ये मशहूर है कि कुरान करीम ने बताया है एक हिसाब कि उनके हाथ से किसी आदमी का कत्ल हो गया, तो जानते हैं सब लोग, हम जब पढ़ा करते थे उस वक्त मस्जिद नबवी में एक बहुत बड़े वायस हुआ करते थे, अबूबकर जाफर अल जज़ायरी, उनकी किताबों का तर्जमा हमारी मार्केट में मिलता है उर्दू में, मुसलमान के शबोर हो गया, तो उनका एक दस एक दफा सुना, वो कहने लगे कि मूसा का ना मूसा असबी और मजाज, मूसा असबी और मजाज। उस वक्त हम पढ़ते थे, बड़ी बड़ा ताज्जुब हुआ कि वो आउट ऑफ कंट्रोल हो जाते थे, तब उनको गुस्सा आ जाता था। तो एक पैगंबर अल्लाह का टेन कमांडमेंट्स उनको मिले हैं, उन पर पूरी किताब उतारी गई है, हामले किताब है, उनके हाथों से कत्ल हो गया, उसे मैं वो मार दिया मौका कीर्ति का मर गया। तो महसूस ही होता है कि इलम
के अलावा कोई और चीज है जिसे रुशद कहा जाता है। कुरान करीम ने रुशद के बारे में बड़ा बहुत बड़ी बारीकी से बताया। आप सब जानते हैं कि जन्नों के बारे में कि वो बने हैं, पैदा हुए हैं आग से, तो जाहिर है उनकी तबीयत में ऐसा है कि वो आग आग गोला हो जाते हैं, भड़क जाते हैं, काबू से बाहर हो जाते हैं। जब बने ही तो आग से हैं, उनकी तबीयत में आग है। लेकिन एक उनका एक वफद था पैगम्बर अलैहिस्सलाम की के कुरान पढ़ने की आवाज उनके कानों तक पहुंची। कुरान के हमें बताता है कि ये वफद जब जिन्नों का वापस अपने कबीलों में गया, कबीले में गया, वापस गया जब, तो उन्होंने जाकर अपनी कौम अपनी बरादरी से कहा कि ना सुनैना कुरान आजादा यहदी इला रुशद। हमने आज बड़ा ताज्जुबखेज कुरान सुना है जो रुशद की रहनुमाई जो रुशद की तरफ रहनुमाई करता है। हमने कुरान सुना है यहदी इला रुशद, यानी इतना अजीब इतनी अजीब किताब है अल्लाह की, वो कि वो रहनुमाई दे रही है रुशद की। तो पता चलता है कि रुशद कोई बड़ी अलहदा सी चीज है। तो रुशद का एक मतलब नहीं है, लेकिन हम कहते इसका एक मफहूम है। हिकमत को रुशद कहा जाता है, दानाई को रुशद कहा जाता है, दानिश हिकमत, दानाई दानिश, ठहराओ हम्बलनेस, ठीक है ना। ये चीजें जो हैं ये सारी रुशद के मानी है, रुशद के इर्द गिर्द घूमती। तो गोया के इलम में इलम जो है इसके जो तकाजे हैं ये लाजमी नहीं है कि इंसान को इंसान में ठहराओ आ जाए, लेकिन इलम के बाद इलम की तहसील के बाद तकनील के बाद भी तिशना रहता है इंसान इस बात का कि उसे हिकमत भी आनी चाहिए, वो हिकमत का जाम भी पिए और रुशद भी आना चाहिए। ये थी वो चीज़ जिसे हासिल करने के लिए जनाब मूसा अलैहिस्सलाम घर से निकले हैं। ये इसी बात फिर अगली बात तो क्या उन्होंने कुरान करीम के अल्फाज पढ़े प्यारे हैं, हल अत्ता भी होगा, क्या मैं मुझे इजाजत है कि मैं आपके पीछे पीछे आऊं, मुझे इलम में सामना हो सकता है, सामना होता है इलम में। कोई भी आप अपना पैगाम पहुंचाते हैं, डिलीवर कर देते हैं मैसेज अपना, इसके बाद सामीन जाने और आप जाने, कोई ताल्लुक हो रहे ना रहे इनका कुछ कहा नहीं जा सकता। आपने सुनाया, सामीन ने सुन लिया, बस। लेकिन इत्तेबा ये जो रुशद है ना, इसकी नेचर में ऐसा महसूस होता है कि सिर्फ बयान कर देना काफी नहीं, इसमें पैरवी करना पड़ता है, पीछे पीछे जाना पड़ता है, नहीं इसमें नक्शे पाक की पैरवी करनी पड़ती है, ठीक है ना। जहां जहां आपका मुर्शिद पांव रखेगा वहां वहां जाना रखना है, जिधर जिधर जाएगा उधर उधर जाना है, जैसे जैसे करके ये इत्तबा इत्तबा या ताबईयत इसे कहते हैं कि जो भी आपका जो मुर्शिद है वो करे, आपका रहनुमा जो भी करे वो ही आप भी करें, ये इत्तबा। तो रुशद में बुनियादी चीज, रुशद सीखने के लिए बुनियादी चीज है कि आप अपने पीछे जाए।
इसमें है कि मिम्मा उल्लम तरुशदा, ये कोई गॉड गिफ्टेड सी चीज़ होती है ऐसा लगता है। यानी कुरान करीम के ये अल्फाज जो बताते हैं कि रुशद जो है ये अल्लाह ताला की तरफ से कोई मोहबा है, मोहब्बत है, वह भी सी चीज़ होती है जो आपको मिल जाती है, आपके जहन में डाल दी जाती है, आपके कलब पर उतार दी जाती है। उन्होंने एहतराम से पूछा कि जो रुशद, जो हिकमत, जो दानाई, जो दानिश बीनिश आपको अल्लाह की तरफ से अता हुई है, उससे कुछ हिस्सा, कुछ ना कुछ आप मुझे भी दे देंगे अगर मैं आपकी पैरवी करूं तो। तो जनाब खिजर अलैहि सलाम ने क्या फरमाया, इन्ना गल अंत सदियम है सफर, बात है सीधी सी, आप मेरे साथ सबर नहीं कर सकेंगे, आप मेरे साथ सबर नहीं कर सकेंगे। तो साथ रहना जरूरी होता है, लेक्चर सुन के घर जाना उसमें काम नहीं देता, इसे सोहबत कहा जाता है, सोहबत ए शेख, सोहबत ए मुर्शिद। ये सोहबत जो है ये फिजिकली भी हो सकती है, और इकबाल की तरह भी हो सकती है कि सोहबत पीर रूम से मुझ पे हुआ ये राज पाश। तो ला का कीम सर बजे, एक कलीम सर बका। तो ये वो इस बदशगीर में रहकर भी सोहबत मुर्शिद के साथ मुर्शिद की हासिल हो सकती है, उनकी हमनशीनी हासिल हो सकती है। अगर ये सारा मामला कारोबार जो है ना जिसे हम रूहानियत कहते हैं, ये इसका ताल्लुक सोहबत के साथ है, साथ रहने के साथ है, हमनशीनी के साथ है, देखने के साथ है, परखने के साथ है, सुनने के साथ बहुत कम है। इसलिए उन्होंने कहा कि इतना गलम तस्तिया माए सबरा कई बार तस्वीर तकबीर खबरा, जिस चीज के बारे में आपको आप चारों तरफ से जानते ही नहीं, इहाता जानते हैं कि कंप्रीहेंसिवनेस किसी भी चीज के को घेर लेना चारों तरफ से, इसे इहाता कहते हैं। कई बार तस्वीरों लाम आलम तो हित भी खबरा, जिस चीज के बारे में आपने इहाता भी नहीं किया है, आप नहीं जानते कि चारों तरफ क्या है, उस चीज के बारे में आप कैसे सफर कर सकें मेरे साथ। तो इसमें यह भी बहुत है कि मुर्शिद जो होता है ये एक हमागीर किस्म का इलम होता है, इसके पास हमागीर किस्म की मार्फत होती है इसके पास। वो जैसे यहाँ होता है वैसे ही वो फजा में होता है, वैसे ही वो ऊपर होता है। तो उसके सामने कई दुनियाएं इस तरह रोशन होती हैं। यही वजह है कि जिसे हम किताबी इलम कहते हैं, सहरी इलम कहते हैं, इन उलूम का हामिल ऐसे इंसान के साथ नहीं रह सकता, ऐसे इंसान के साथ सबर नहीं कर सकता। बहुत प्यारी बात बताई, यानी कितनी बहुत बड़ी हकीकत हमारे सामने रखी है कि सबर हो ही नहीं सकता। साहबे इलम आदमी, किताबी इलम का हामिल इंसान, रूहानी शख्सियत के साथ नहीं रह सकता, सब्र नहीं कर सकता, क्योंकि वो किसी और दुनिया की बात करेगा, आप किसी और दुनिया में रह रहे होंगे, हमारे सवाल कुछ और तरह के होंगे,
उनके जवाब तो कोई और तरह के होते। तो हमारा चूँकि नुकता नज़र बहुत महदूद सा होता है, नज़र कोता, अल्फाज कम होते हैं हमारे पास, इसलिए जो वो कहता है, जो वो बताना चाहता है, बसाव का तो ऐसा भी होगा कि हमारी समझ से बिल्कुल ही बाला हो, हमारे अकल फिक्र शऊर की सतह से कहीं बुलंदा होगा, तो वो तो बसाव का तो ऐसा हुक्म ही दे देते हैं, ऐसी बात भी मनवाने पर तुल जाते हैं जो बाजार शरीयत के खिलाफ नजर आती है। बमैर सजादा रंगी कुन गरत पीर मगां गोए किसान बेखबर न बात जरा हो रस्म मंजिल। तो कभी ऐसा भी कह सकते हैं कि भाई ये है मसल्ला आपका सजादा नमाज पढ़ने वाला, और ये है शराब का जाम या बोतल उंडेल दस का मानना पड़ेगा। पूछा नहीं जाएगा क्यों, ये राह इस राह पे चलना भी जरूरी है, ये मैं नहीं कह सकता कि नहीं चलते, वजह उसकी ये है कि साहबे अज़म पैगंबर को घर से निकाला जा रहा है कि जाए। बैठा है हमारा एक बंदा किसी जगह पे, तलाश करें उसे, उससे सीखें कुछ, और फिर वो जो कुछ कहता है जो कुछ करता है उस पर एतराज भी नहीं किया जा सकता। इन्ना कलम तस्तती है माया सबरा और कहता तस्वीर वाला मालम तो हित भी घुबरा, जिसका या जिस चीज का आप अहाता नहीं कर सके उस पर सबर कैसे कर सकेंगे। जैसे घर को जैसे चार घर को आपने सिर्फ चार दीवारी से देखा या छत देखी उसका, उसके अंदरून से कोई खबर दे दी जाए आपको तो आप कैसे मानेंगे, आपको कभी भी नहीं मान सकते। यानी जिस घर को तो अल्फाज है कि मालम तो इतनी खबरा, जिस घर की चारों कोने भी आपने अभी नहीं देखे हैं, बाहर से देखा है छत भी नहीं देखी है आपने, तो आपको बताया क्या बताया जाए कि उस चार दीवारी में क्या कुछ है, क्या खजाने हैं उसमें, क्या कुछ पड़ा हुआ है, तो आप तो सबर नहीं कर सकेंगे, आप कहेंगे ऐसा नहीं हो सकता। और कहो तस्बिर अलाम आलम तो इतनी खबरा काला सत्ताजे दोनी इंशाला सादेरा वाला आसिला कामवा। तो उन्होंने कहा कि देखे अल्लाह ने चाहा तो आप देखेंगे कि मैं सबर हूँ, आप मुझे इस तरह पाएंगे कि मैं सबर करने वाला, और मैं इस बात का वादा करता हूँ कि ला आसी ला का हमारा किसी भी आपके किसी भी हुक्म की नाफरमानी नहीं करूँगा। ये बड़ी कड़ी शर्त, बहुत कड़ा वादा है कि आपके किसी भी हुक्म की नाफरमानी नहीं करूंगा, हुक्म अदली नहीं करूंगा। आए मेरी समझ में बात यार, हाँ मैं मानूंगा, इस तरह मैं करूंगा। तो उन्होंने क्या कहा, काला पेन तबाह तनी फलाता सर नहीं आ शैन हत्ता आदि तलाका नहीं। उन्होंने कहा क्या होगा, चलो ठीक है फिर इस तरह करेंगे, अगर आप मेरी इत्तबा करते हैं, मेरे कदम ब कदम करते हैं, फला तस्वीश है फिर किसी चीज के बारे में सवाल नहीं करेंगे, पूछेंगे नहीं। मैं जो भी करूं आप नहीं कह सकेंगे कीजिए कि आपने क्यों किया, जो भी कहूं आप नहीं कह सकेंगे, नहीं पूछ सकेंगे आपने ये क्यों कहा। इससे नहीं पता चलता है कि इस तरह के लोग होते हैं, इस तरह के तमाशे लगाते हैं कुछ कि जो आम इंसान की अकल शऊर से बाहर है, और फिर पाबंद भी कर देते हैं
तो पूछेंगे नहीं आप फैनी तबाता नहीं फलाता सर नहीं सही। अगर आप मेरे पीछे आना चाहते हैं पीछे आएंगे फलाता सर नहीं सही हत्ता उहदे फलाका में तो उस वक्त तक आप कोई भी बात मुझसे नहीं पूछेंगे ताकि मैं खुद ना बताऊं। अगर मैंने कोई काम किया है जो आपकी समझ से बाहर है तो आप नहीं पूछेंगे। अगरचे मैं कोई ऐसा काम भी क्यों ना करूं जो बज़ाहर शरीयत से टकराता हो फिर भी आप नहीं पूछ सकेंगे और उस वक्त तक नहीं पूछ सकेंगे। उस वक्त तक आप खामोश रहेंगे जब तक कि मैं खुद ना बताऊं कि मैंने ये काम क्यों किया है। बाहर का भी ये एक लंबा बहुत लंबा किस्सा है जो कुरान करीम ने बताया है और कुरानी किताबों में भी चीदा चीदा साया हुआ है। मुर्शिद रूमी इस किस्से की तरफ इशारा करते हैं कि आपने इख्तियार आपके पास है, आपने ये रास्ता इख्तियार करना है नहीं करना है। लेकिन जहर है जब आप एक रास्ता इख्तियार कर लेंगे तो उसका उसके यूनिफॉर्म में आना पड़ेगा, फिर आप पर वो तमाम हदूदो कयूद लागू हो जाएंगी जो इस रास्ते के लिए हैं। अगर आप नहीं चलना चाहते इस रास्ते पर तो फिर ये आपकी मर्जी है, लेकिन अगर चले हैं तो फिर चू गिरफ्ती पीर ही तस्लीम शो। तो फिर ये है कि जब आप मुर्शिद अपना कोई इख्तियार कर लें मुर्शिद पकड़ लें तो फिर सरापा तस्लीम मान देंगे सरापा तस्लीम। तो तस्लीम तस्वुर में मुझे भी एक मुस्तकिल चैप्टर है ये। हम चो मूसा ज़ेरे हुक्म खिज़र, मूसा अलैहिस्सलाम की तरह खिज़र अलैहिस्सलाम के हुक्म के मातहत चलते रहो। फिर जिस तरह मूसा अलैहिस्सलाम चले अपने मुर्शिद के हुक्म के तहत, आप भी जब पकड़ लें पीर मुर्शिद बना लें तो फिर सरापा तस्लीम बनना होगा आपको और फिर उसके हुक्म के तहत ही चलना। फिर फरमाते हैं चूंग जीदी पीर यहां पर माया जब आप पीर पकड़ लेते हैं थोड़ा सा आगे फिर आगे जाके फिर एक लफ्ज में तब्दीली कर लेते हैं। चूं गजीदी पीर नाजुक दिल मबाश, जब आप अपना मुर्शिद इख्तियार कर लेते हैं इसमें फिर वो अल्फाज है, ये दूसरा स्टेप है। पहला ये कि आपने ये रास्ता इख्तियार कर लिया है और दूसरा यह है कि जब आपने यह रास्ता इख्तियार कर ही लिया है तो फिर आप फिर उसके आदाब ये हैं, उसमें आपने चलना ऐसे है। जब आपने पीर इख्तियार कर लिया मुर्शिद इख्तियार कर लिया आपने चुन लिया किसी हस्ती को अपना रहनुमा बनाने के लिए उसके पीछे चलने के लिए तो फिर इस तरह करना है कि बेसब्री का मजारा ना हो नाजुक दिल मबाश। फिर नाजुक दिल नहीं बनना है, ऐसा दिल नहीं होना चाहिए कि जो घबरा जाए थोड़ी सी तकलीफ पर।
चुन सीधी पीर नाजुक दिल महाराज आप जब मुर्शिद प्यार कर लें मुर्शिद पकड़ लें तो फिर नाजुक दिल ना बने फिर आपको आसादी तौर पर मजबूत होना पड़ेगा फिर आपको तैयार होना पड़ेगा इस बात के कि अब आपका दौर शुरू हो चुका है मजामत का दौर उसकी वजह क्या है वजह यह है कि इलम जो है ये आपको किताबों से मिलेगा और इस दौर में खासकर तहसील इलम के सोर्स बहुत ज्यादा बढ़ गए हैं आप अपने घर बैठ कर कुर्सी पे बैठ के बेड पर बैठ के लेट के किसी भी पोजीशन में आप रह के इलम हासिल कर सकते हैं खजाना मालूमात का जो है वो आपको मिलता रहेगा कहीं से लेकिन जब आप इस रास्ते पर चलेंगे जिसे रूहानियत का रास्ता कहा जाता है तसव्वुफ का रास्ता कहा जाता है बैत का रास्ता कहा जाता है जब आप किसी अल्लाह के बंदे की बैत कर लेंगे उसके हाथ में अपना हाथ दे देंगे तो फिर सोहबत गजीनी लाजम हो जाएगी जब सोहबत गजीनी हमन शीनी लाजम हो जाएगी आप फिर रह नहीं सकेंगे उसके बगैर जिस हस्ती का के हाथ में आपने हाथ दिया ना याद रखें फिर आप उसका चेहरा देखे बगैर उसके साथ बैठे बगैर उसकी हमनशीनी इख्तियार किए बगैर रह नहीं सके तो ये आपकी जिंदगी में एक किस्म का अजीब सा इनकलाब आ जाएगा गोया के दो रास्ते हैं एक रास्ता वो है जो आपने आप किसी अल्लाह वाले की सोबत में बैठने से पहले उस पर चल रहे थे बजाहर बड़ा मामूल रास्ता था बेखतर लेकिन जब आप इस रास्ते पर चल पड़े जिसे रूहानियत का रास्ता कहा जाता है तो फिर यह क्या वक्त होगा कि बुल्ला दिल का की समझाना इतों पुटना इतने लाना फिर ये आपका ये जो पौधा है ना वो दोनों जगहों पर नहीं रहेगा ये पौधा जो है यहां से उखाड़ लिया जाएगा अब आपने दूसरा रास्ता इख्तियार किया आपकी चाल ढाल आपकी बोल चाल आपकी गुफ्तार आपके रफ्तार हर चीज में तब्दीली आ रही अच्छी ये तब्दीली ऐसी महसूस होगी कि हर जानदार से समझेगा यानी इंसान नहीं दूसरे जानदार भी समझेंगे इस तब्दीली को आपकी शख्सियत में जो तब्दीली आई वो तब्दीली जो है ना वो आपके माशरे को नागवार हो गई हो सकता है आपकी आपके इर्द गिर्द रहने वाले दोस्त अहबाब आपके आपकी फैमिली आपके क्लास फेलोज आपके जानने वाले आपके दोस्त बड़े छोटे मालेदार आपकी तबीयत में आने वाला इनकलाब हर एक को महसूस होगा हर शख्स ये महसूस करेगा कि आप वो नहीं रहे और आप भी मजबूर हो जाएंगे कि मैं वाकईतन वो नहीं रहा ये कहने के पर कि मैं वाकई ना वो नहीं रहा एक किस्म का टकराव पैदा होगा माशरे के साथ आपका क्योंकि ऐसे हालात पैदा होंगे आएंगे ऐसा होगा
जो आदमी भी गुजरा है इन चीज़ों से, इस रस्ते पर जितने भी कदम रखा है वो महसूस करता होगा। इसलिए फरमा रहे हैं कि चूं गजीदी पीर नाजुक दिल में बच, फिर थोड़ी थोड़ी कोई जक पहुंचे ना माशरे की तरफ से, कोई तकलीफ पहुंचे, कोई परेशानी पहुंचे, तो फिर उस पर दिल थोड़ा नहीं करना है, दिल शिकस्ता नहीं होना है, गमगीन नहीं होना है, फिर उसमें आपे से बाहर नहीं होना है, गुस्से में नहीं आना है। इसमें इशारा है कैसा होगा, जब भी आपने पकड़ लिया मुर्शिद तो समझें कि आपने पूरे माशरे के साथ अनजानी सी टक्कर ले ली, आपको ही पता नहीं चलेगा कि मैंने क्या कर दिया है। तो ज़हनी तौर पर, शौरी तौर पर आपको महसूस होगा कि लाइन ही और मंजिल ही और तरह की, चूंकि सीधी पीर नाजुक दिल में बस, सुस्तो रे जिंदा चुआबो गिल में बस। कायनात हमारी जो है दुनिया चुआबो गिल की दुनिया कहा जाता है, पानी और पानी की और मट्टी की दुनिया, पानी और मट्टी को मिला दिया जाए जो अमेजा बनता है उसे क्या क्या कहते हैं, घर। मट्टी और पानी का अमेजा गारा का है, तो मट्टी और पानी के इस अमेजिश से ही इंसान को पैदा किया गया। तो हम आप कहते हैं कि मट्टी पानी मट्टी के सारी खेल है, सारी है पानी कायनात के से। कहते हैं कि फिर आपने कमरे हिम्मत बांध लिया, सुस्त नहीं होना है इस रस्ते में। और जैसे गारा होता है ना, आहिस्ता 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 चलता है नीचे, चलता जाता है, बिखर जाता है। कहते हैं कि जब आप मुर्शिद पकड़ लें तो फिर पहली बात तो यह है कि नाजुक दिल नहीं बनना, चोटें सहनी पड़ेंगी आपको, मजबूत रहना है इस रस्ते में, मजबूत होकर पांव रखना। दूसरा ये है कि इस तरह नहीं बन जाना कि जिस तरह गारा जो होता है ये जमीन पर चलता है आस्ता आस्ता, बल्कि इसमें आपने तेज तर्क गामजन मंजिले मधुर आपने ये तस्वीर बनानी, इसमें फिर आपने तेजी दिखानी है, मजबूत यानी दो है, नाजुक नहीं बनना है, कमजोर में जोफ नहीं, सुस्त नहीं बनना है, तेज गाम तक होकर चलना है। अब ये एक और इम्तहान होता है इस रास्ते में, नरम गोयद सख्त गोयद खुशबगीर, ताकनत पर जुमला मीरानत तमीर। इस सफर में इम्तहानात बड़े अजीब तरह का, बड़े अजीब तरह के होते। कहते हैं कि जुमला इम्तहानात में से हो सकता है ये इम्तहान भी आ जाए आपके सामने, क्या आपका मुर्शिद आपके साथ सख्त लहजे में पेश आया है, नरम लहजे से गुफ्तगू की है उसने। तो ये तवक्को ना रखें कि सिर्फ नरम लहजा ही मिलेगा आपको मुर्शिद की तरफ से, सख्त गोए नरम गोए। तो आपने देखा कि मूसा अलैहिस्सलाम ने जब उन्हें कहा ना मैं तो आप की प्यारी करना चाहता हूं, पीछे पीछे आना चाहता हूं आपको, तो इन ये लोग जो है ना इनकी गुफ्तगू का अंदाज जब शुरू करते हैं ना बात कुछ इस तरह की होता है, हमें जलाली लोग कहते हैं, जलाली तबीयत के लोग होते हैं। तो उन्होंने क्या कहा, इन्ना के नंतस्त दिए मैं सर, ना भाई
आप सलाह नहीं कर सकेंगे। तो ये नहीं कि ठीक है चलते हैं आप आ जाए देखेंगे जी चलो कोई कमी बेसी जो होगी हम पूरी करेंगे आपको बताएंगे, हम बताते रहेंगे आप सीखते रहेंगे इस तरह सिलसिला चलता रहेगा, ऐसे नहीं कहा। बल्कि पहला लफ्ज ही ये कहा कि इन्ना गलत कस्तबी है हमारे साथ, आप ये हुक्म लगा दिया कि सबर कर ही नहीं सकेंगे आप सब, ये हुक्म लगा दिया है। लम तस्तबी जो अल्फाज हैं अरबी के ये इसका माना है कि कभी भी सबर नहीं कर सकेंगे, सबर कर ही नहीं सकेंगे। मुर्शिद फरमा रहे हैं सख्त गोयद नरम गोयद, मुर्शिद आपका सख्त कहे या नरम कहे उसे खुशी खुशी कबूल करो, खुशबगीर बतीबे खातर कबूल करो, खुशी से सुनो उसे, और इसका फिर क्या होगा ताक न पर जुमला मीरा न तमीर, जब आप एक मुर्शिद की सुनेंगे उसकी गर्म सर्द सुनने के आदि बन जाएंगे, उसकी हर बात कबूल करेंगे, हर लहजे को तस्लीम कर लेंगे, तो फिर जितने भी अमीर जिन लोगों को आप बड़ा समझते हैं, आप जिन लोगों के मार तहत चलते हैं, जिन लोगों की मार तहत ही आप खुश हैं, इन सारे अमीरों का अमीर बना देगा आपका मुर्शिद आपको, आपका मुर्शिद आपको इन सब अमीरों का अमीर बना देगा, इन शहनशाहों का शहनशाह बना देगा। मैं ताजो तख्त में नाला शिकर सपाह में है जो बात मर्द कलंदर की बारगाह में, तो फिर ये मर्द कलंदर जो है ना ये शाहों का शाह बना देगा आपको। बाहर बहुत शुक्रिया उस्ताद साहब का, इतना अच्छा इन्होंने हमें इस पर एक्सप्लेन किया आज के हमारे जो टॉपिक के हवाले से था। मैं रिक्वेस्ट करूँगा हमारे एक दोस्त हैं क्योंकि अफगानिस्तान से स्पेशल तशरीफ लाएँ, शायरी से भी इन्हें शगफ है, वॉइस ओवर आर्टिस्ट भी हैं, तो ये रिसाइट करेंगे मौलाना की एक नज़्म और हमें उसके बारे में बताने की कोशिश करेंगे। तो आपकी भरपूर तालियों में जमा के साथ ही विकसित रहे हैं।